जय श्री कृष्णा। मैं किरण शर्मा रेकी मास्टर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बात करते हैं रेकी में ध्वनियों के प्रभाव। इसके पहले हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। तो हम बात करते हैं रेकी में ध्वनि का प्रभाव। ध्वनि एक प्रभावपूर्ण ऊर्जा है। यह उतना ही महत्वपूर्ण है जितना ताप और विद्युत ऊर्जा। रेकी ध्यान में मधुर तथा पवित्र ध्वनियों का उपयोग शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक शांति तथा आध्यात्मिक अनुभव करने के लिए किया जाता है। वैज्ञानिक प्रयोगों द्वारा ये सिद्ध हो चुका है कि कर्कश, तेज, विस्फोटक और बेसुरी ध्वनियों का मनुष्य, पशुओं और पौधों पर हानिकारक प्रभाव पड़ता है। इसमें मनुष्यों तथा पशुओं को शारीरिक एवं मानसिक रोग हो जाता है। मधुर, मंद और सुरीली ध्वनियों का मनुष्य, पशुओं तथा पेड़ पौधों पर स्वास्थ्यप्रद प्रभाव पड़ता है। सूखे पेड़ पौधे हरे भरे हो जाते हैं। 6 माह तक मधुर स्वर नित्य 4 घंटे तक सुनने से पौधे तथा वृक्षों में अच्छी वृद्धि होती है। फसल में भी वृद्धि होती है। ये प्रयोगों में देखा गया है। रेकी ध्यान साधना तथा चिकित्सा में ओम इत्यादि ध्वनियाँ के अतिरिक्त रेकी के आध्यात्मिक प्रतीकों के नाम का विशेष महत्व है। अपने आप को रेकी देते हुए अथवा किसी रोगी को स्पर्श देते समय, रेकी ध्यान के समय मधुर वाद्य यंत्रों जैसे जल तरंग, बांसुरी, सितार वादन, तबला, घंटी और शंखों की ध्वनि की ऑडियो कैसेट अपने टेप रिकॉर्डर या मोबाइल पर चलाने से बहुत आनंद का अनुभव होता है तथा आध्यात्मिक प्रतीकों का मधुर स्वर के साथ पाठ करते हुए यह कल्पना तथा अनुभव करिए कि इसमें निकलने वाली स्वास्थ्यप्रद, शक्ति, शांति तथा आनंददायक स्वर ने आपकी पूरे शरीर की आवृत्ति एक दिव्य ज्योति से कर लिया है। आपकी आध्यात्मिक प्रेम और श्रद्धा भरी ध्वनियों और पावन प्रतीकों की किरणों से न केवल आपको लाभ होगा बल्कि आपके आसपास का वातावरण भी शुद्ध बनेगा। इसके लिए संपर्क में जो आएंगे उसे शारीरिक और मानसिक आध्यात्मिक लाभ मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों।